बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट हाड़भंगा जाड़े थरुछि सारा ओडिशा सेपटे तलमुहा पारद जी उदयगिरी 3.1 डिग्री सेल्सियस एपटे जापान रे 6.7 तीव्रता भूमिकंप अनुभूत जापान रे सुनामी पाई सतर्कता सूचना जारी कले सरकार तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज हाड़भंगा जाड़े थरुछि सारा ओडिशा गला किछि दिन धरी समग्र राज्यवासी को कलबल करिछि असह्य शीत पश्चिम पूर्व दक्षिण उत्तर सबुठे चली शीतर राजुति कंधमाल जिले में पारद 3 डिग्री छुईवा पर बरफ पलटि जाउछि पानी और काकर प्रभाव एते जे दिन 10टा जाए रास्ताघाट जनशून्य यार भितर राज्यवासी आहरी 2 दिन जाड़े थरहरा नहीं आगुआ सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग तेज कंधमाल जिला जी उदयगिरी एठी गतकाली रेकर्ड स्तर को खसी पारद काली एठी तापमात्रा रही 3.1 डिग्री सेल्सियस जहाँकि राज्यर सर्वनिम्न से भली जिलार दारिंगबाड़ी बालीगुड़ार स्थिति भी संगीन रही एपटे कोरापुट जिला को भी थराई देछि प्रबल जाड़ सिमिलीगुड़ा रे पारद पहुंचे 3.5 डिग्री सेल्सियस रे एपटे कलाहांडी झारसुगुड़ा अनुगुल और सुंदरगढ़वासी को राति शुआई देउनी असह्य शीत शीत पाई प्राय 10टा जाए रास्ताघाट सुनसान प्रकोप एत अधिक जे दिन 10टा पर भी निआ पाखु उठा इच्छा नहीं टोपी कमल और शून्य शीत वस्त्र को ए जाड़ मानु काठुआ शीत को काटवाक गरीब लोकों सहारा पलटिछि एही निआ अत्यधिक शीत सांग को एपट राज्यर किछि जिले में समस्या बढ़ाई देछि घन कुहुड़ी सोनपुर और झारसुगुड़ा भली पश्चिम ओडिशार विभिन्न जिले में शीत सांग को बहल कुहुड़ी जनजीवन को अस्तव्यस्त करिछि एपट राज्य में शीतर प्रभाव आहरी 48 घंटा जाए लगी रह बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग कार्यालय काली पई राज्यर 3 जिला कलाहांडी अनुगुल और झारसुगुड़ा रे शीत पई येलो वार्निंग जारी होइता बेले कंधमाल कलाहांडी और सुंदरगढ़ पई जारी होइछि घन कुहुड़ी सतर्कता एपटे जापान में 6.7 तीव्रतार भूकंप सुनामी पई सतर्क सूचना जारी कले सरकार आज सकाळे जापान उत्तर पूर्व उपकूल में शक्तिशाली भूकंप अनुभूत होइछि यार तीव्रता रिक्टर स्केल 6.7 रेकर्ड कर जाइछि यापर पाणीपाग विभाग सुनामी आसिबार आशंका करी सतर्क सूचना जारी करिछि भूकंपर केन्द्रस्थल यामाड़ा अंचल प्राय 78 माइल पूर्व दिगरे समुद्र भितर रही यार प्रभाव में युवाटे अंचल प्राय 1 मीटर जहाँकि 3.3 फुट उच्चर समुद्र ढेउ आसबार संभावना अच्छी तेणु लोक समुद्र कूल दूरी रहा परामर्श दि जाइछि भारतीय समय सकाल 8:14 यह भूमिकंप होता यार गभीरता 10.7 किलोमीटर होता जहाँ यह विपदपूर्ण कर देथिला भूकंप उपकूल निकट होता बर्तमान पर्यंत क्षयक्षति नहीं कौन सूचना मिलना किंतु भूमिकंप हेबा मात्रे स्थानीय लोके भयभीत हो घर बाहर को दौड़ी पड़े आसते यह सप्ताह जापान रे एकाधिक थर भूकंप अनुभूत होइछि सोमवार दिन 7.6 तीव्रतार भूकंप होता जो 50 रु अधिक लोक आहत होते एथिरे अनेक रास्ताघाट में फाट आसवा सहित कोठा घर गुड़िक थरी उठिला सेहीपरि मंगलवार दिन घोंचो सहर में 6.7 तीव्रतार एक भूमिकंप अनुभूत होता सेहीपरि बुधवार दिन आओमोरी एवं होक्काइडो रे 6.5 तीव्रतार एक भूकंप होता बेले शुक्रवार 6.7 तीव्रतार भूमिकंप होइछि अर्थात यह सप्ताह चतुर्थ थर जापान थरी उठिछि।